वैसे तो व्यक्ति की उठबैठ ये बताती है कि वो किस प्रवृत्ति का है, लेकिन इतिहास में कुछ अपवाद भी है। जैसे विभीषण रावण के साथ रह के भी नहीं बिगड़ा और कैकेयी राम के साथ रहकर भी नहीं सुधरी। सोचिएगा जरूर। सुप्रभात, आपका दिन शुभ हो। स्वस्थ रहे, खुश रहे, मस्त रहे।